आपको अगर गैस ओवन का गैस वाल्व कैसे खोला जाता है और उसको रिपेयर कैसे किया जाता है, पूरा लगाया कैसे जाता है, देन ये वाला वीडियो आप ही लोगों के लिए अलग से एक वीडियो देंगे जिसमें पूरा डिटेल्स रहेगा किस प्रकार से गैस ओवन को रिपेयर किया जाता है, उसका लो फ्लेम, हाई फ्लेम, फ्लेम में बक का साउंड और भी बहुत सारा जो प्रॉब्लम आता है वो सभी का ये वीडियो आएगा। तो ये वाला वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, फिर आपको एक मोटा मोटा आइडिया हो जाएगा कि गैस ओवन का गैस वाल्व को आप कैसे खोल सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी प्रकार का वीडियो आपको आगे भी मिलता रहेगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा किस प्रकार से लगाया जा रहा है एंड उसको किस प्रकार से फिक्स किया जा रहा है। बाकी जो आगे वाला जो वीडियो है उसके लिए पहले से आप रेडी रहिए। ये वाला वीडियो देख के आपको इससे देख के तो एक नॉलेज तो हो रहा होगा। तो पूरा वीडियो को देखिए एंड वीडियो को शेयर जरूर कीजिए।